फ्रेंड्स यहाँ देखेंगे आजकल जो हीट इंसुलेशन या आप डैम्पिंग कह सकते हैं, ये डोर्स में तो लगती है, बट स्पेशल फॉर द थार ये कंप्लीट जो आपका बोनेट एरिया है यहाँ पर देखिए, नॉर्मली ये कई कंपनी यहाँ पर कारपेट देती हैं, बट यहाँ पर महिंद्रा नहीं देती। तो नॉर्मली जो इंजन का साउंड होता है वो काफ़ी ज़्यादा तक थोड़ा सा नॉइजी लगता है, तो उसके लिए यहाँ पर देखेंगे हैवी क्वालिटी की जो डैम्पिंग है वो यहाँ इस तरीके से पूरी कंप्लीट इंस्टॉल हो जाएगी, जिससे दो एडवांटेज होंगे। एक तो आपका जो साउंड है इंजन का वो बाहर नहीं आएगा, दूसरा थोड़ा सा हीटिंग होती है इसको भी ये ऑब्जर्व कर लेती है। तो आप महिंद्रा थार में ऐसी डैम्पिंग लगवा सकते हैं।